आज मंकी ट्रेन चला रहा होता है, तभी कबूतर बोलता है अब मेरी बारी, मैं बैठूंगा। फिर मुर्गी बोलता है मुझे बैठा दो, मुझे बैठा दो। तो फिर बोलते बोलते मुर्गी भी बैठ जाती है। उसके बाद कछुआ कछुआ बोलता है मुझे बैठा दो, मुझे बैठा दो, मुझे बैठा दो। कछुआ भी बैठ जाता है। उसके बाद ट्रेन चल जाती है। चलो आगे ले चलो घूमने। घूमते घूमते बहुत मजा आया। फिर ट्रेन दोबारा आती है और बोलती है तोता मेरी बारी है, मुझे बैठाओ, मुझे बैठाओ, पहले मुझे बैठाओ। फिर तोता बैठ जाती है। उसके बाद उल्लू बोलती है मेरी बारी है, अब मुझे बैठाओ। फिर उल्लू बैठ जाती है। फिर हाथी बोलती है अब मेरी बारी, मुझे बैठाओ, जल्दी बैठाओ, मुझे घूमने बहुत मन कर रहा है। फिर हाथी बैठ जाता है। फिर कहता है अब ले चलो, मुझे आगे घुमाओ जल्दी। फिर ट्रेन बढ़ जाती है। ट्रेन फिर बढ़ते बढ़ते घूमते घूमते बहुत मज़ा आता है। अब फिर वापस ट्रेन आती है। खरगोश बोलती है नहीं पहले मुझे, तो बोले गधा बैठ जाता है। गधा बैठ जाता हाँ मैं पहले बैठ गया। फिर खरगोश बैठ जाती है। उसके बाद अब भेड़ की बारी है। भेड़ बोलती है जल्दी मुझे बैठाओ, लेट मत करो। भेड़ बैठ जाती है। भेड़ बैठने के बाद बोलती है जल्दी ले चलो गाड़ी। घर घूमते घूमते बहुत मज़ा आया, मैं रोज़ घूमूंगा। फिर वापस ट्रेन आती है। गाय ऊँट पहले ऊँट बैठ जाता है। फिर काऊ बोलती पहले मेरी बारी है, मुझे बैठाओ, जल्दी बैठाओ। फिर गाय भी बैठ जाती है आराम से। फिर उसके बाद खरगोश बेचैनी हो जाता है, अब मेरी बारी है, मुझे बैठाओ, जल्दी बैठ जाता है। उसके बाद ट्रेन बोलती जल्दी चलो घूमने, जल्दी घुमाओ, मुझे बहुत घूमने में मज़ा आ रहा है। फिर ट्रेन दोबारा वापस आती है। अब खरगोश फिर चूहा, पहले लोमड़ी बैठ जाती है। लोमड़ी बैठने के बाद फिर अब ये बोलती है मेरी बारी है, बैठ जाती है। फिर चूहा बोलती है मेरी बारी है, जल्दी बैठाओ और जल्दी घुमाओ मुझे, हम तीनों को जल्दी घुमाओ, ट्रेन ले चलो, जल्दी आगे बढ़ाओ। बहुत मज़ा आ रहा है घूमने में, बहुत अच्छी ट्रेन है। फिर ट्रेन आती है दोबारा। अब मोर, गाय और कुत्ता तीनों की बारी। अब कौन बैठेगा पहले? गाय बैठ जाता है, जल्दी बैठाओ मुझे, जल्दी बैठाओ। उसके बाद अब जल्दी से बैठ गया। और फिर कुत्ते की बारी आती है। कुत्ता बोलता है जल्दी बैठाओ प्लीज़, मुझे भी बैठाओ जल्दी। फिर कुत्ता भी बैठ जाता है। फिर ट्रेन बोलता है, तीनों बोलता है जल्दी ले चलो मुझे, जल्दी ले चलो। फिर मुझे घूमने में बहुत मज़ा आ रहा है। फिर ट्रेन वापस आती है। फिर अब गिलहरी, तोता और घोड़ा। तोता बोलता है मुझे पहले बैठाओ, जल्दी बैठाओ, और तोता बैठ जाता है। फिर आगे ये गिलहरी बोलती है मुझे बैठाओ, जल्दी बैठाओ, मुझे बहुत घूमने का मन है। फिर उसके बाद अब घोड़ा बोलता है मुझे भी जल्दी बैठाओ, बैठा देता है। घोड़े को भी जल्दी बैठा दो, ले चलो, घूमने में बहुत मज़ा आ रहा है, मैं पहले कभी नहीं घूम। अब यहाँ बच्चे आपके लिए है। ये देखिए भेड़ का बच्चा उसके माँ के पास आ गई। आते बहुत खुशी हुई। अब तितली की बारी। तितली भी अपने माँ के पास आ गई। तितली बहुत खुश हुई। अब इस जानवर की बारी। जानवर का बच्चा भी उसके पास आ गई। बहुत बढ़िया, मैं अपने माँ के पास आ गया। फिर अब सुअर की बारी। सुअर मेरी माँ कहाँ है? खोदते खोदते उसके पास पहुँच जाती है और हंसने लगती है, हाँ मेरी माँ मिल गई। अब उल्लू के बच्चे की बारी है। उल्लू उड़ता हुआ वो आता है, अपने माँ के पास पहुँच जाता है और खुशी से झूमने लगता है। फिर अब तितली की बारी। तितली उड़ते उड़ते अपने माँ के पास पहुँचती है। तितली बहुत खुश होती है। अब मुर्गे की बच्चे की बारी है। मुर्गे की बच्चे कुत्ती कुत्ती जा रही है, देखो अपने माँ के पास चल गई। अब तितली की बारी है। तितली उड़ते अपने माँ के पास जाती है और बहुत खुश होती है, उसकी माँ मिल गई और दोनों बहुत खुश होते हैं। अब लोमड़ी की बारी है। लोमड़ी का बच्चा कुत्ते आ रहा है, अपने माँ के पास आ गया। लोमड़ी बहुत खुश हुई। अब बच्चों आपको इसमें पहचानना है कि कौन जानवर का नाम कहाँ लिखा हुआ है। एलिफेंट सामने लिख दिया हुआ है मैंने। एलिफेंट के बाद ये गोरिल्ला के बाद हम स्टार भी मिल गया। अब है डंकी भी मिल गया। अब बच्चों जल्दी बताओ कौन किसका नाम है?
पहले काऊ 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 भी मिल गया, काऊ भी मिल गया, काऊ भी मिल गया। अब बात है बुल की, बुल भी मिल गए, बुल भी मिल गए, बुल भी मिल गया। अब बारी है मूसा की, मूसा भी मिल गया, मूसे भी मिल गया, मिसे भी मिल गया। अब बारी है कैमल की, कैमल भी मिल गया, कैमल भी मिल गया, कैमल भी मिल गया, कैमल भी। अब बारी है अगला चैप्टर। अब अगला पहले है लायन की बारी, लायन मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, लायन भी मिल गया, लायन भी मिल गया। लायन के बाद अब किसकी बारी होगी जल्दी बताओ। अब मोर की बारी है, पिकॉक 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 कहाँ लिखा हुआ है जल्दी। मिल गया, मिल गया, मिल गया, पिकॉक भी मिल गया। अब बारी है किसकी बताओ आप लोग। अब बारी है पैंडा की, पैंडा, पैंडा भी मिल गया, पैंडा भी मिल गया, हाँ मिल गया, मिल गया पैंडा। अब वेल्फ क्या बारी है, वेल्फ भी मिल गया, वेल्फ। या फिर अगला चैप्टर आप लोगों के लिए। चलो बच्चे जल्दी बताओ। उल्लू, उल्लू, उल्लू किधर है। OWL उल्लू, उल्लू मिल गया, हाँ मिल गया, मिल गया बच्चों जल्दी बताओ किधर है। अब बारी है हिन की, हिन मिल गया, मिल गया, मिल गया। अब अगला किसकी बारी जल्दी बताओ। अब बारी है भेड़ की, SQU नहीं ये है लोमड़ी की, लोमड़ी मिल गया, लोमड़ी मिल गया। अब बारी है SH सीप की, सीप भी मिल गया, भेड़ भी मिल गया, भेड़ भी मिल गया जल्दी बताओ आप लोग। हाँ मिल गया जल्दी, भेड़ भी मिल गया, भेड़ भी मिल गया, भेड़ भी मिल गया, इंग्लिश भी मुझे मिल गया। अब अगली चैप्टर चलो। और पहले किसका बताओ, पहले पिगोन की बताता हूँ। कबूतर मिल गया, कबूतर मिल गया, कबूतर मिल गया। अब किसकी बारी जल्दी बताओ। रैबिट की बारी, खरगोश की बारी, खरगोश रैबिट लिखा हुआ है, मिल गया या मिल गया, मिल गया। अब अगला किसका बारी है बताओ। अब है हॉर्स की बारी, हॉर्स, घोड़ा भी मिल गया, घोड़ा भी मिल गया, घोड़ा भी मिल गया। अब एक बचा हुआ है जल्दी पूरा करो। कछुए की बारी है, कछुआ, टेल भी मिल गया, कछुआ भी मिल गया, कछुआ मिल गया मुझे, कछुआ मिल गया, मैं जीत गया। फिर अगला अब चैप्टर अब बच्चों आपके लिए। लायन पे कहाँ है, लायन मिल गया, लायन मिल गया, लायन भी मिल गया, लायन मिल गया। अब किसकी बारी है, बुल की बारी है, बुल, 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 हाँ बुल मिल गई, बुल मिल गई। अब किसकी बारी है जल्दी बताओ। अब है पंडा की बारी, पंडा मिल गई, पंडा मिल गई, पंडा मिल गई, पंडा मिल गई, पंडा नहीं, पंडा इधर से मिल गई, पंडा मिल गई। अब हम स्टार की बारी, अब हम स्टार भी मिल गए, हम स्टार भी मिल गए, हम स्टार भी मिल गई, हम स्टार भी मिल गई। अब नया चैप्टर आ गया फिर से। पहले हॉर्स की बारी, पहले हॉर्स की, पहले घोड़ा मिल गया, मिल गया, मिल गया, हॉर्स मिल गया। अब फिर कछुए की बारी, कछुआ मिल गया, मिल गया। अब किसकी बारी है बताओ बच्चों जल्दी। अब किसकी बारी है, वो एलिफेंट की बारी है, एलिफेंट भी मिल गया, एलिफेंट भी मिल गया, एलिफेंट भी मिल गया। अब पिगोन की बारी है, जल्दी पिगोन में टिक लगाओ। हाँ लग गया, लग गया, लग गया, पिगोन भी मिल गया। अब फिर अब नया चैप्टर शुरू करो जल्दी। पिगोन मिल गया, अब नया चैप्टर आ गया। पहले किसकी बारी है जल्दी बताओ। अब बताओ जल्दी किसकी बारी है, किसकी बारी है। पहले इस भेड़ की बारी है, भेड़ में मिल लग गया, टिक लग गया, जल्दी लगाओ, जल्दी लगाओ। भेड़ का नहीं है, ये है कैमल, गोरिल्ला नहीं, कैमल, कैमल ऊँट होता है, कैमल ऊँट होता है। कैमल में लग गया। अभी हो गया गिलहरी, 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 हाँ लगाओ जल्दी, गिलहरी ठीक है, गिलहरी में लग गया। अब किसकी बारी जल्दी बताओ, किसकी बारी जल्दी बताओ। नहीं नहीं गलत है, गलत है, गलत है, गलत है, गलत है, उधर लगाओ, गलत है। हाँ गोरिल्ला मिल गया, सही था, सही था, मिल गया, लगाओ लगाओ, हाँ लग गया, गोरिल्ला भी सही है। अब बारी है भेड़ की, SP सिप की, सिप, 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 सिप मिल गया, मिल गया, हाँ मैं जीत गया, जीत गया। फिर अब अगली पर जल्दी लाओ, जल्दी लाओ, मुझे और बनाना है। अब बताओ इसमें पहले किस में टिक लगाओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ किस में टिक लगाओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ प्लीज़ बच्चों बताओ किस में पहले लगा देता हूँ मैं उल्लू में, उल्लू में लग गया, लग गया, उल्लू में लग गया, उल्लू में लग गया, उल्लू में लग गया। उल्लू के बाद अब मूसा, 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 मूसा लग गया, लग गया। अब जल्दी बताओ किसको लगाओ बच्चों, अब जल्दी बताओ किस में लगाओ। अब लगा है वेल्फ में, वेल्फ में लग गया, वेल्फ में लग गया। अब डंकी का बारी है, डंकी का बारी, डंकी में भी लग गया, डंकी। फिर अब आगे लाओ दूसरा चैप्टर मुझे जल्दी बनाना है, बहुत सुंदर है ये गेम, मैं खेलूंगा जल्दी। हिन, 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 मुर्गी में लग गई, मुर्गी में लग गई, हिन, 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 इस मुर्गी होता है, लग गया उसमें। अब काऊ की बारी, अब काऊ की बारी, काऊ में भी लग गया, काऊ मिल गया, मिल गया। अब रैबिट, रैबिट, रैबिट भी मिल गया, हाँ रैबिट हाथ हिला रहा है, सही है। अब बारी है पिकॉक की, पिकॉक भी मिल गया, पिकॉक पूंछ हिला रही है, ये भी सही है। यह चलो अब अगली चैप्टर फिर आ गया।
बच्चों जल्दी बताओ। पहले ये कैमल कैमल कैमल, हाँ कैमल शरीर है, मुँह हिला रहा है, सही है। फिर देखो गोरिल्ला गोरिल्ला, गोरिल्ला भी अपना माथा हिला रहा है, सही है। अब देखो उल्लू उल्लू भी अपनी पंख हिला रही है, हाँ मैसरा है, सही लगाया टिक। जल्दी बताओ अब इसका, इस पे लिंग, इसका भी सही है, ये भी मुँह हिला रही है। अब फिर अगला चैप्टर बच्चों आपके लिए, जल्दी बताओ। और टूटल टूटल, ये भी सही है, मुँह हिला रही, देखिए कछुआ मुँह हिला रही, कछुआ मुँह हिला रही, हाँ सही है, इसका मतलब मेरा सही है। अब फिर अगला बताओ किसको, नहीं नहीं गलत है गलत है गलत है, हाँ वो ठीक है। पीकॉक पीकॉक पीकॉक, देखो मोर अपना पंख हिला रही है। अब देखो कबूतर की बारी, पिगन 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 पिगन, देखो अपना मुँह हिला रही है। अब बुल की बारी है, बुल देखो, हाँ बुल अपना